हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब। आज मैं फिर आपके लिए एक नई वीडियो नए फॉल्ट के साथ लेकर आया हूँ। ये टी सीरीज़ का टीवी है। इसमें पिक्चर सही आ रही है लेकिन आवाज़ नहीं आ रही। सबसे पहले हम इसके स्पीकर चेक करेंगे। देखिए फ्रेंड, हम इसका स्पीकर चेक कर रहे हैं तो स्पीकर इसका सही है। हम इसके वोल्टेज चेक करते हैं फ्रेंड। हाथ धरने पर इसकी ऑडियो भी नहीं बन रही है फ्रेंड। देखिए, अब हम इसके वोल्टेज देखते हैं कि आईसी पे जा रहे हैं नहीं जा रहे हैं। हमने वोल्टेज देखे तो आईसी पे इसके जा रहे हैं वोल्टेज, लेकिन फ्रेंड्स इसके वोल्टेज 22 आ रहे हैं, लेकिन ये फ्रेंड वोल्टेज ज़्यादा हैं तो इसलिए इसकी आईसी वर्क नहीं कर रही है। कम से कम इसकी आईसी वोल्टेज 18 या 20 के आसपास होने चाहिए। 17-18 वोल्टेज होने चाहिए। 17-18 वोल्टेज पे ऑपरेट होगी। ये ज़्यादा वोल्टेज की वजह से इसमें ऑडियो नहीं बन रही है। फ्रेंड हमने इसकी रेजिस्टेंस बदल दी है। 1 ओम की जगह इसमें हमने 100 ओम की लगा दी है। और अब इसके वोल्टेज देखते हैं हम कितने बन रहे हैं। ये फ्रेंड 19.2 वोल्टेज हैं इसके। हम हाथ लगा के देखते हैं तो फ्रेंड ऑडियो बन रही है। फ्रेंड्स, हमारा सेट अब ओके हो चुका है। इसमें आवाज़ भी आ गई है और ऑडियो बन रही है। देखिए, इसमें ये फाल्ट था, ये ज़्यादा वोल्टेज ओवर वोल्टेज की वजह से इसमें ऑडियो नहीं बन रही थी। हमने इसमें 100 ओम की रेजिस्टेंस लगा के इसके वोल्टेज कम कर दिए और इसमें ऑडियो बन चुकी है और हमारा सेट ओके हो चुका है। फ्रेंड्स, अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें और कमेंट करें टीवी से रिलेटेड फाल्टों के बारे में।